गांधी जी के चरणों में सशक्त नमन करता हूँ। माननीय मुख्य अतिथि महोदय, स्कूल प्रबंधन समिति के प्रधान व उनकी कार्यकारिणी, प्रधानाचार्य महोदय, अध्यापक अध्यापिक व अध्यापिका जी व अन्य अतिथिगण, अभिभावक वर्ग व ऊर्जावान छात्र शक्ति, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं जतिन ठाकुर आप सभी के सामने एक कविता लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ जिसका शीर्षक है गोरा बादल। इसे श्री नरेंद्र मिश्र जी के द्वारा लिखा गया है। वो इसमें गोरा बादल की वीरता के बारे में बताते हैं कि कैसे उन्होंने अपना बलिदान देकर महाराणा रतन सिंह को बचाकर लाया। गोरा बादल दोहराता हूँ, सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। रावल रतन सिंह को चलते कैद किया खिलजी ने, कालजाई मित्रों के संग मिलकर दगा किया खिलजी ने। खिलजी का चित्तौड़ दुर्ग पर एक संदेशा आया, जिसको सुनकर शक्ति शौर्य साहस पर फिर अंधियारा छाया। 10 दिन के भीतर पद्मनी का डोला यदि न आया, यदि न रूप की रानी को तुमने दिल्ली पहुंचाया, तो रावल रतन सिंह का शीश कटा पाओगे और शाही सच न मानी तो फिर पीछे पछताओगे। यह दारुण संवाद लहरता दौड़ गया कटभर में, यह बिजली की तरह फैल गया क्षितिज अंबर में। महारानी हिल गई, शक्ति का सिंहासन डोला था सतीत मजबूत जुलम विजय स्वर में बोला था। रुष्ट हुए बैठे थे सेनापति गोरा रणधीर, जिनसे रण में बहकाती थी खिलजी की शमशीर। अन्य अनेक मेवाड़ी योद्धागढ़ छोड़ गए थे, रतन सिंह की संधि नीति से ही नाता तोड़ गए थे, पर रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोद निकाला। वन वन भटक रहा था मन में तिरस्कार की ज्वाला। गोरा से पद्मनी ने खिलजी का पैगाम सुनाया, मगर वीरता का अपमानित ज्वार नहीं मिटवाया। बोला, मैं तो बहुत तुच्छ हूँ, राजनीति क्या जानू, निर्वासित हूँ, राजमुकुट की हट कैसे पहचानू। बोली पद्मनी स्वयं नहीं है वीर क्रोध करने का, अगर धरा की यान मिट गई फिर घाव नहीं भरने का। दिल्ली गई पद्मनी तो फिर पीछे पछताओगे, जीते जी राजपूती कुल को दाग लगा जाओगे। राणा ने जो किया का वे माफ करो सेनानी, ये के गोरा के चरणों में झुकी पद्मज रानी। ये क्या करती हो, गोरा पीछे हट बोला, और राजपूती गरिमा का फिर से धड़क उठा सोला। बोला, महारानी हो तुम सिसोदिया कुल की जगदम्बा हो, प्राण प्रतिष्ठा एक लिंग की ज्योति अग्निगंधा हो। जब तक गोरा के कंधों में दुर्जय शीश रहेगा, महाकाल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा। तुम निश्चित रहो, मेलों में देखो समर बानी, और खिलजी देखेगा केसरिया तलवारों का पानी। राणा के सकुशल आने तक गोरा नहीं मरेगा, एक पैर तक सर कटने पर भी युद्ध करेगा। एक लिंग की शपथ महाराणा वापिस आएंगे, उन्हें माप लेके घोर प्रबंधन भी ना रोक पाएंगे। शब्द शब्द में वारी सेनापति का था तूफानी, संकट के डमरों में जागी वीर भवानी। दोहराता हूँ, सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, पर पानी प्यासा बैठा था ज्वाला पी लेने को। गोरा का आदेश हुआ, सज्जे शास्त्र बोले, बांकुड़े बादल से सेनापति गोरा बोले, खबर भेजो खिलजी को पद्मनी स्वयं आती है, अन्य 700 सखिया वो संग लिए आती है। स्वयं पद्मनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था, दिल पर पत्थर रखकर भीगी आंखों से विदा किया था। और 700 सैनिक जो यम से भी सकते थे, हर एक सैनिक सेनापति था जो लाखों से लड़ सकते थे। एक एक कर बैठ गई सजगी डोलियां पर में मर मिटने की, एक एक कर बैठ गई सजगी डोलियां पर में मर मिटने की होड़ लगी थी मेवाड़ी दल में। हर टोली में एक वीरता चार उठाने वाले, पांचों ही शंकर की गणों की तरह समर मत वाले। बजा कूच का शंख, सैनिकों ने जयकार लगाई, हर हर महादेव की ध्वनि से 10 दिशाएं लहराई। गोरा बादल के अंतस में जगी जोत की रेखा, मातृभूमि चित्तौड़ धरा को फिर से जी भरकर देखा। अंतिम परिणाम घोड़ों पर चढ़े सुबह अभिमानी, निकल पड़े देशभक्ति के लिखने को अमर कहानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ, सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। एक दिन डोलिया जा पहुंची खिलजी की सरहद में, उधर दूत भी जा पहुंचा खिलजी के रंग महल में। बोला, शहनशाह पद्मनी मलका बनने आई है, रानी अपने साथ हुसन की कलियां भी लाई है। एक मगर फरियाद भगत पूरी करवा दो, रावल रतन सिंह से एक बार मिलवा दो। खिलजी उछल पर आके यह फौरन हुक्म दिया था, बड़े हौक से मिलने का शाही फरमान दिया था। यह शाही फरमान दूत ने गोरा तक पहुंचाया। गोरा झूम उठे सन बादल को पास बुलाया। बोले, बेटा वक्त आ गया कट मरने का, मातृभूमि चित्तौड़ धरा का तू सफल करने का। यह लोहार पद्मनी भेष में बंदी गिरी जाएगा, केवल 10 डोलियां लिए गोरा पीछे आएगा। यह बंधन काटेगा, हम राणा को मुक्त कराएंगे। उधर घुड़सवार आर्ग में तैयार रहेंगे, जैसे ही राणा आए सब आंधी बन जाए, उन्हें चित्तौड़ दुर्ग तक सकुशल पहुंचाए। अगर भेद खुल जाए तो वीर पल की देर न करना, शाही सेना आ पहुंचे तो बढ़कर रन करना। राणा जाए जिधर, शत्रु को उधर न बढ़ने देना, एक यवन को भी उस वक्त पाँव न धरने देना। मेरे लाल लाडले बादल आन न जाने पाए, तिल तिल कट मरना पर मेवाड़ी मान न जाने पाए। ऐसा ही योगा का राजपूती अमर रहेगी, बादल की मिट्टी में भी गौरव की गंध रहेगी। तो आ बेटा बादल, सीने से तुझे लगा लूं, हो ना सके शायद मिलना अंतिम लाड लड़ा दूं। यो के बाहों में भरकर बादल को गले लगाया, धरती कांप गई, अंबर का अंतस मन भराया। सावधान के पूर्ण पथ पर बड़े गोरा सेनानी,
पहुंच लिया झट से मुड़कर बूढ़ी आंखों का पानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। घोड़ा की चातुरी चली राणा के बंधन काटे, छांट छांट कर शाही पहरेदारों के सर काटे। लिपट गए घोड़ा से गलती पर जाए सेनापति की नमक लाली देख नैन मर रहा है। पर खिलजी का सेनापति पहले ही संकित था, वे मेवाड़ी चट्टानी वीरों से आतंकित था। जब यह मिलन लगा समझ पद्मनी नहीं आई है, जब यह मिलन लगा समझ पद्मनी नहीं आई है, मेवाड़ी सेना खिलजी की मौत साथ लाई है। तो पहले से तैयार सैनिक दल को उसने ललकारा, निकल पड़ा टिड्डी जबरन का बजने लगा नगारा। दृष्टि फिरी घोड़ा की राणा को समझाया, रन मत वाले को रोका जबरन चित्तौड़ फिराया। दृष्टि फिरी घोड़ा की राणा को समझाया, रन मत वाले को रोका जबरन चित्तौड़ फिराया। राणा चले तभी शाही सेना लहराकर आई, खिलजी की असंख्य खिलजी की लाखों नंगी तलवारें पड़ी दिखाई। खिलजी ललकारा दुश्मन को भाग न जाने देना, रतन सिंह का शीश काट कर ही वीरो दम लेना। टूट पड़ो मेवाड़ी से रब बहादुर सिंह ललकारा, हरण महादेव का गड्ढा न बेदी जयकारा। निकल टोलियों से मेवाड़ी बिजली लगी चमकने, काली का खप्पर भरने, तलवारें लगी खड़कने। राणा के पथ पर शाही सेनापति तनिक बड़ा था, पर उस पथ तो गोरा हिमगिरी सा अड़ा खड़ा था। कहा जफर से एक कदम भी आगे बढ़ ना सकोगे, और आदेश न माना तो कुत्ते की मौत मरोगे। रतन सिंह तो दूर ना उनकी छाया तुम्हें मिलेगी, दिल्ली की भीषण सेना की होली अभी जलेगी। दिल्ली की भीषण सेना की होली अभी जलेगी। खिलजी की असंख्य सेना से घोड़ा गिरे हुए थे, वो तो मानो रण में मृत्युंजय बने हुए थे। पुण्य प्रकाशित होता है जैसे असंख्य कांटों में पुण्य प्रकाशित होता है जैसे अनगिनत पापों में, फूल खिलता रहता है असंख्य कांटों के संतापों में। यूं मेवाड़ी शेर अकेले लाखों से लड़ता था, बड़ा जिस तरबीर उधर ही विजय मंत्र पढ़ता था। यूं मेवाड़ी शेर अकेले लाखों से लड़ता था, बड़ा जिस तरबीर उधर ही विजय मंत्र पढ़ता था। उस रण में दहली थी दिल्ली की दीवारें, घोड़ा से टकराकर टूटी थी खिलजी की तलवारें। मगर कियामत देख अंत में झल्ले काम लिया, घोड़ा की जंगा में हरि ने छिपकर वार किया। जुए गिरे वीरवर घोड़ा जफर सामने आया, धोखे से उतार दिया शीश, घोड़ा का मन में हर्ष आया। मगर वारे में वाड़ी घोड़ा को दर भी दौड़ा किया, जफर पर बारम मानो सर पर गिरा हथौड़ा। एक बार में ही शाही सेनापति चीर दिया था, जफर मोहम्मद को केवल धन्य निर्जीव किया। जुई कटा जफर शाही सेना का साहस लर्जा, काका का कटा सा लगभग बादल सिंह महारुद्र सा गर्जा। अरे कायरन नीच बामडो चलते रन करते हो, किस बूते पर चढ़ा मर्द बनने का दम भरते हो। यो के बादल उस सन बिल्ली बनकर टूटा था, मानो धरती पर अंबर से अग्नि शिला छूटा था। ज्वालामुखी फटा हो जैसे दरिया हो तूफानी सदियों दोहराएंगे बादल की रंग रंग कहानी। अरे का भाला लगा पेट में आते निकल पड़ी थी, जख्मी बादल पर लाखों तलवारें खींची खड़ी थी। कसकर बांध लिया हाथों को केसिया पगड़ी से, रंचक डिगाना प्रियंकर सन्मुख मृत्यु करी थे। उस सन बादल तूफान बन गया, शक्ति बनी फौलादी, मानो रन में खप्पर लेकर लड़ती हो आजादी। उधर वीरवर घोड़ा का दर काट रहा था, इधर बादल लाशों से भूतल पाट रहा था। आगे पीछे दाएं बाएं जमकर लड़ी लड़ाई, उस समर भूमि में लाखों बादल पड़े दिखाई। मगर हुआ परिणाम अंत में जो होना था, उनको तो कनकर अड़ियों के सोनी से धोना था। मेवाड़ी सीमा पर राणा सकुशल पहुंच गए थे, घोड़ा बादल तिल तिल कर रन में खेत रहे थे। एक एकल मिटे सभी मेवाड़ी सिपाही, रतन सिंह पर रंचक आंच न आने पाई। घोड़ा बादल के सफर भारत माता रोई थी, उन्होंने अपनी दो प्यारी ज्वलंत मनियां खोई थी। धन्य धरा में वार, धन्य घोड़ा बादल सेनानी, जिनके दम पर रहा पद्मनी का सतीत अभिमानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। बहुत ही जबरदस्त, जोरदार तालियां। जितनी वीरता गोरा और